की अभिव्यक्ति को आप सभी के साथ साझा करूं, मैं शब्दों की पुष्पांजलि से ईश्वर आराधना कर उनका आशीर्वाद लेना चाहती हूं। सुमुखश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः लम्बोदरश्च विघटो विघ्ननाशो विनायकः धूम्रकेतुर्गणाध्यक्षो भालचन्द्रो गजाननः द्वादशैतानि नामानि यः पठेत् शृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे संकटे चैव विघ्नस्तस्य न जायते सर्वदा सर्वकार्येषु नास्ति तेषां मङ्गलम् येषां हृदस्थो भगवान् मङ्गलाय तनो हरिः विनायकं गुरुं भानुं ब्रह्म विष्णु महेश्वरान् सरस्वती प्रणम्यादो सर्वकार्यार्थ सिद्धये। जब ये संसार सोता है तब योगी साधना में लीन होकर आत्म तत्व के मर्म को समझने का प्रयत्न करते हैं। आत्म ही ब्रह्म है और ये जगत मिथ्या। संत कबीर दास की अमृतवाणी भी तो सरल भाषा में सहज भाव में इसी परम सत्य से हमारा परिचय कराती है। कस्तूरी कुंडली बसे मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घट घट राम है दुनिया देखे नाही। किंतु इस गूढ़ तत्व को समझने में हम मानव शरीर धारण करने वाले ना जाने कितने ही जन्म गवा देते हैं। जब हम शरीर के इस बाहरी आवरण और उसके भीतर बैठे चंचल मन से परे होकर साक्षी चेतना के स्तर पर पहुंचते हैं, तब जाकर हमारा स्वयं से साक्षात्कार होता है। अहम ब्रह्मास्मि। इन्हीं भावों को पिरोकर लिखी हुई लयबद्ध और स्वरबद्ध की हुई अपनी पहली रचना आपके साथ साझा कर रही हूं, जिसका शीर्षक है मैं तुझ में ऐसा खोया। मैं तुझ में ऐसा खोया, मैं जागा था जग सोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया। मैं तुझ में ऐसा खोया, मैं जागा था जग सोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया। मेरे भीतर तू बसता है, मैं तुझको ढूंढूं कहाँ कहाँ। मन की आँखों से दिखता है, चाहत में भटका यहाँ वहाँ, चाहत में भटका यहाँ वहाँ। मैं रोया रोया रोया, तेरी याद में कितना रोया। मैं जागा सारी रात को जब ये जग सोया, मैं तुझ में ऐसा खोया, मैं जागा था जग सोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया। सुख समझा जिसको जीवन भर, वो निकला एक छलावा ही। जिनको थामे रखा अब तक रिश्ते थे सब दिखावा ही, रिश्ते थे सब दिखावा ही। असली नाता तुझसे ही, बाकी सबको बस ढोया। मैं जागा सारी रात को जब ये जग सोया, मैं तुझ में ऐसा खोया,
मैं जागा था जग सोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया। देकर जीवन हमको दाता, तू राह हमें दिखलाता है, सही राह पकड़ तू चलता जा, वही रब से तुझे मिलाता है, वही रब से तुझे मिलाता है। फल मीठा ही पाओगे गर बीज था बढ़िया बोया, खुद को खोया रब को पाया, मैं रब होया। फल मीठा ही पाओगे गर बीज था बढ़िया बोया, खुद को खोया रब को पाया, मैं रब होया। मैं तुझ में वैसा खोया, मैं जागा था जग सोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया, मैं खोया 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 खोया, मैं खोया। धन्यवाद। तो अहम को त्याग कर स्वयं को पाने की यात्रा ही अध्यात्म कहलाती है। और यदि आप अहम ब्रह्मास्मि के अद्वैतवादी सिद्धांत से नहीं अपितु विग्रह स्वरूप में ईश्वरीय आराधना के द्वैत सिद्धांत के अनुयायी हैं, तो भी उस रूप में ईश्वर को प्राप्त करने की जो यात्रा है वह बाह्य से अधिक आंतरिक ही होती है। तो भक्त और भगवान के अंतर संबंधों की गहराई में जब आप उतरेंगे तो आप पाएंगे कि ईश्वर होने की कितनी मर्यादाएं होती हैं। हम अपने आराध्य पर अपनी सांसारिक इच्छाओं का कितना भार रखते जाते हैं, बिना ये विचार किए कि हमारे लिए नियंता अपनी जो निर्धारित नियति है उससे उन्हें कितना जूझना पड़ता है। तो इन्हीं भावों को समेटकर अपनी अगली कविता प्रस्तुत कर रही हूं, जिसका शीर्षक है आसान नहीं भगवान बनना। आसान नहीं भगवान बनना, भक्तों की उमड़ती भावनाओं के महासागर में जड़वत रहना। आसान नहीं भगवान बनना, भक्तों की उमड़ती भावनाओं के महासागर में जड़वत रहना। नेत्रों से अविरल प्रेम और करुणा बरसाना, अधरों से अनवरत मधुर मुस्कान छलकाना, अश्रुओं से सिक्त होते चरण को अडिग रखना। भोग के पर्वतों के पार भूखे भक्तों की ललचाई आंखों का सामना करना। चढ़ावे के बोझ से दबना, पीत धातुओं की असहनीय चमक से अपनी आत्मा को बचाना। पंचामृत से निरंतर गीली होती काया में मन का एक कोना सूखा रखना। दीप के ताप में पिघलते पाप का गवाह बनना। धूप की सुगंध में विचारों की दुर्गंध का मेल होते देखना। दान पात्र में मुद्रा रूप में रखी इच्छाओं की लंबी सूची से जूझना। अनंत अपेक्षाओं के पर्वत शिखर पर विराजमान होना। नियति की मर्यादा से बंधना। व्याकुल हृदयों की पुकार में शांति की खोज करना और इंसानों की भीड़ में भगवान बने रहना। इंसानों की भीड़ में भगवान बने रहना। तो कहते हैं कि ईश्वर हर जगह उपस्थित नहीं हो सकते, इसीलिए उन्होंने धरती पर अपनी प्रतिनिधि के रूप में मां को भेजा है। तो मां को समर्पित अपनी लिखी हुई गजल पेश कर रही हूं। नगमगी लोरियों की लाई है, मां को छू कर हवाएं आई
तसल्ली मिली मेरे दिल को, अब तसल्ली मिली मेरे दिल को, सामने माँ तो मुस्कुराई है, सामने माँ तो मुस्कुराई है, नगमगी लोरियों की लाई है, माँ को छू कर हवाएं आई है, आसमां भर लिया है आंचल में, आसमां भर लिया है आंचल में, आँख तारों सी झिलमिलाई है, आँख तारों सी झिलमिलाई है, तुझ में दिखता मुझको रब अपना, तुझ में दिखता मुझको रब अपना, उसकी नेमत की तू खुदाई है, उसकी नेमत की तू खुदाई है, नगमगी लोरियों की लाई है, माँ को छू कर हवा ये आई है दुआओं से भीगता दामन, है दुआओं से भीगता दामन, हो रही बिटिया की विदाई है, हो रही बिटिया की विदाई है, नगमगी लोरियों की लाई है, माँ को छू कर हवाएं आई है, मांगी रह खोलती मेरे मन की, मांगी रह खोलती मेरे मन की, टूटे रिश्ते वो जोड़ पाई है, टूटे रिश्ते वो जोड़ पाई है, जिस्त पिन्हा है चार मिसरों में, जिस्त पिन्हा है चार मिसरों में, ये गजल है या एक रुबाई है, ये गजल है या एक रुबाई है, नगमगी लोरियों की लाई है, माँ को छू कर हवाएं आई है। शुक्रिया। तो उर्दू अदब को लेकर मेरी जो भी थोड़ी बहुत समझ है वो मेरे उस्ताद सैयद ज़िया अलवी साहब की बदौलत है। आदाब उस्ताद जी। और मुझे गज़ल की बारीकियों को समझाने, मेरी हौसला अफजाई करने और मुझे मेरा तखल्लुस गज़ल देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
और कहते हैं कि माता पिता धरती पर ईश्वर के प्रतिनिधि तो होते ही हैं, साथ ही वे हमारे प्रथम गुरु भी होते हैं। तो अपने आध्यात्मिक और सांसारिक गुरुवर अपने पिता, जिन्हें मैं बाबूजी कहकर संबोधित करती हूँ, उनके लिए लिखी हुई अपनी कविता आप सभी के साथ साझा कर रही हूँ, जिसका शीर्षक है मेरे बाबूजी। जो मेरे बाबूजी हैं वो अपने माथे पर त्रिपुट चंदन करते हैं प्रतिदिन पूजा के समय। तो चंदन रोली भाल सजाए भस्म लगाते बाबूजी, जगदम्बा के सेवक बनकर जग में रहते बाबूजी। बड़े चाव से भजन भाव में लीन सदा ही बाबूजी, बालक बन मैया का सुमिरन करते रहते बाबूजी। सदा धैर्य से धर्म का को धारण करते आए बाबूजी, बाधा सम्मुख वामन सी और नारायण से बाबूजी। मेरे बाबूजी का नाम है श्री धैर्य नारायण झा, इसलिए कहा कि सदा धैर्य से धर्म को धारण करते आए बाबूजी, बाधा सम्मुख वामन सी और नारायण से बाबूजी। संस्कृत दीपक में संस्कृति की ज्योत जलाते बाबूजी, सत्य सनातन सदाचार के पथ पर चलते बाबूजी। संकल्पों और कर्तव्यों का पालन करते बाबूजी, सोच समझ के दिए वचन का मान है रखते बाबूजी। संस्कारों के संवर्धन की विधि बताते बाबूजी, पाप पुण्य का भेद बताकर मार्ग सुझाते बाबूजी। माया ठगनी बहुत रिझाती, माया ठगनी बहुत रिझाती, दूर भगाते बाबूजी। घर गृहस्थी में रहकर भी घर गृहस्थी में रहकर भी एक सन्यासी बाबूजी। चिंता और चुनौती से ना विचलित होते बाबूजी, मैं पथ से विचलित होती तो राह दिखाते बाबूजी। बहुधा मेरे मन की दुविधा दूर है करते बाबूजी, जीवन के उलझे प्रश्नों के उत्तर सुलझाते बाबूजी। ये जीवन है गुरुकुल और मेरे गुरुवर हैं बाबूजी, ईश आराधन अनुशासन की शिक्षा देते बाबूजी। कर्म धर्म और भक्ति मर्म का सार बताते बाबूजी, सब संभव संयम साधन से ये समझाते बाबूजी। गौरी मासी जननी मेरी, शिव से मेरे बाबूजी, पिता रूप में परम पिता का आशीर्वाद है बाबूजी। वेगवती जीवन की धारा और शिला से बाबूजी, संबल साहस और समर्पण भाव जगाते बाबूजी। काया के बंधन में संचित ज्ञान कोश है बाबूजी, अनुभव की पूंजी से समृद्ध जीवन दर्शन बाबूजी। संझा की बेला में पावन दीप से जलते बाबूजी, युवा काल में वीर बड़े अब शांत करुण है बाबूजी। नभ पर नैन धरा पर पग धरना सिखलाते बाबूजी, अहम का मर्दन लक्ष्य का भेदन याद दिलाते बाबूजी। क्षणिक सफलता उत्सव कैसा, क्षणिक सफलता उत्सव कैसा सजग है करते बाबूजी, जीवन के इस कुरुक्षेत्र में सखा सारथी बाबूजी। बाल्यकाल में कटु वचन से मुझे रुलाते बाबूजी, किंतु आज विदा कर मुझको भावुक होते बाबूजी, किंतु आज विदा कर मुझको भावुक होते बाबूजी। 3 वर्ष की लंबी प्रतीक्षा के बाद इस वर्ष जुलाई माह में जब अपनी जननी और अपनी जन्मभूमि का से और अपने माँ बाबूजी से, अपने परिवार के लोगों से जो मिलने का सुखद संयोग बना, तो जिस आत्मिक आनंद की अनुभूति हुई उसे शब्दों में पिरोना सरल नहीं था। एक गजल अपने प्यारे वतन के नाम। खून बन के रगों में है बहता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। खून बन के रगों में है बहता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। संदली संदली सी है माटी मेरी, संदली संदली सी है माटी मेरी, बन के खुशबू जहन में है बसता वतन, बन के खुशबू जहन में है बसता वतन। तरबियत और मोहब्बत है पाई यहाँ,
तरबियत और मोहब्बत है पाई यहाँ, एक सुकून माँ की गोदी सा देता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। गुम है गलियों में बचपन मेरा आज भी, याद की थाम उंगली को चलता वतन, याद की थाम उंगली को चलता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। तीन रंगों से रंग डाला मेरा ये मन, कोरी पहचान का रंग गहरा वतन, कोरी पहचान का रंग गहरा वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। जिसकी चाहत में जागा कि ये उम्र भर, उन शहीदों की आंखों का सपना वतन, उन शहीदों की आंखों का सपना वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। बर्फ की चोटियों पर सिपाही खड़े, हमने उनकी ही नजरों से देखा वतन, हमने उनकी ही नजरों से देखा वतन। नाम रोशन किया रुस्तमे हिंद ने, फख्र से उनके किस्सों को कहता वतन, फख्र से उनके किस्सों को कहता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। बीज तहजीब का बेल बनकर खिला, बीज तहजीब का बेल बनकर खिला, है ये तहजीबी सरमाया मेरा वतन, ये है ये तहजीबी सरमाया मेरा वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। हम नवाहों के दुश्मन करे प्यार ही, हम नवाहों के दुश्मन करे प्यार ही, दिल में दुनिया के जज्बात रखता वतन, दिल में दुनिया के जज्बात रखता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। पार सरहद के बैठी गजल कह रही, पार सरहद के बैठी गजल कह रही, मैं जहाँ भी रहूं साथ रहता वतन, मैं जहाँ भी रहूं साथ रहता वतन। खून बन के रगों में है बहता वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन, अपनी हर सांस में है ये अपना वतन। शुक्रिया। अगली जो कविता है, जैसे हम प्रवासी भारतीय हैं, हम जहाँ भी रहते हैं अपने भीतर अपने वतन को लिए चलते हैं। और सिंगापुर की बात करूँ तो यहाँ भी एक लिटिल इंडिया नामक एक स्थान है जहाँ जाकर आपको ऐसा लगता है कि मानो आप भारत में ही हो। तो भारत की आत्मा जो है वो गाँव में बसती है, और वही बसती है हमारे बचपन से जुड़ी हुई वे अनमोल स्मृतियाँ जो हमें समृद्ध करती है। तो आइए आपको लिए चलती हूँ अपने नानी के गाँव में। मेरी नानी का वो गांव, एक टुकड़ा शहरी जमीन के लिए, एक टुकड़ा शहरी जमीन के लिए गांव का खेत खलिहान छोड़ आई हूँ। बल्ब की जगमगाहट की खातिर खुले आसमान में चमकता चांद और टिमटिमाते तारे छोड़ आई हूँ। स्मृति समृद्ध मेरी नानी का वो गांव, जिसकी कोख से जुड़ा मेरा गर्भनाल, उस कटे गर्भनाल को संग सहेज लाई हूँ। प्रवासी काया ने लांघी है सीमाएं, प्रवासी काया ने लांघी है सीमाएं, लेकिन अपने मन को उसी गांव में छोड़ आई हूँ। वो आंगन जहाँ बिताई गर्मियों की छुट्टी,
वो आंगन जहां बिताई गर्मियों की छुट्टी, जहां नानी ने पिलाई अपने ममता की घुट्टी, मेरे मन की तहों में सिमटा है वो गांव। जैसे प्रेम से लिखी कोई पुरानी सी चिट्ठी, मैं उस चिट्ठी को वहीं संदूक में छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ पंछी का भोग लगा, गांठ से पका एक सिंदूरी आम, जिसे चखने वाली चिड़िया की चंचल चोंच का रंग था तनिक श्याम। मैं वो आधा सिंदूरी आम छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ गांठ से चुने हुए श्याम वर्णी जामुन से भरी कटोरी, जिसे खाते ही जीभ बदल देती थी रंग। मेरी चटोरी जुबां न भूली वह रंगीन स्वाद, स्वाद से भरी वह कटोरी छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ अलाव की आंच पर धीमे धीमे सौंधी सुगंध लिए पकते एक जोड़ी दुधिया रंग वाले शकरकंद, जिसकी प्रतीक्षा करती कई जोड़ी आंखें। कच्ची प्रतीक्षा की पकती थाली छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ लकड़ी के चूल्हे पर तवे पर सिकती नानी की गोल रोटी, नानी के स्नेह से पिघलते देसी घी से महकते गरम भात से तृप्त होती काया, तरलता भरी तृप्ति का वह भाव छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ सर्दियों में आंगन की धूप, चटाई पर रखी तेल की वह कटोरी, जिसे पीकर सुलझ जाती थी लटों की उलझन, फीते के बंधन में बंध जाती अल्हड़ चोटी, नेह भरी वह गुनगुनी धूप छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ गाय का ताज़ा औंठता दूध, यादों के आवेग की तरह उबलता मन, जो आँच से उतरकर शांत होने लगता और जमने लगती ताज़ी गाढ़ी मलाई, एक चुटकी चीनी चखी मलाई छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ खपरेल से गिरती वर्षा के पानी की वो तेज धार, जिससे गलता रहता मिट्टी का पायदान, धुल जाता गोबर से लिपा पुता आंगन, गीले आंगन में फिसलता बचपन छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ रात के सन्नाटे में सामूहिक गीत गाते झिंगुर के झुंड, चुनावी मौसम के नेताओं की तरह शोर बजाकर गाल बजाने वाले बरसाती मेढकों की टोली छोड़ आई हूँ। मैं छोड़ आई हूँ घूंघट में ढके चेहरे, जिनके अधरों पर तैरती मुस्कुराहट, आंखों में छलकते अनकहे दर्द के किस्से, प्रतीक्षा में जकड़ी हुई तकदीर छोड़ आई हूँ। नए भारत की पुरानी तस्वीर छोड़ आई हूँ। नए भारत की पुरानी तस्वीर छोड़ आई हूँ। तो जो मैंने कहा इस कविता में मैंने नए भारत की पुरानी तस्वीर की बात की और चुनावी मौसम में गाल बजाने वाले नेताओं की चर्चा भी की। तो यदि हमें नए भारत की नई तस्वीर देखनी हो तो ऐसे नेताओं के मुंगेरी लाल सरीखे दिवा स्वप्नों से सचेत होना पड़ेगा, जो जनप्रतिनिधि के रूप में अपने कर्तव्यों और दायित्व बोध से इतर चुनाव को अपने सत्ता सुख प्राप्ति का हेतु मानकर जनता की जो अपेक्षाएं हैं, उनका आकांक्षाएं हैं, उन्हें गला घोटने पर उद्यत रहते हैं। तो प्रस्तुत है एक हास्य रंग उसके व्यंग से सजी हुई एक रचना, जिसका शीर्षक है कुछ ना बना तो नेता ही बन जाऊंगा। दुनिया में आया हूं तो नाम कर जाऊंगा, दुनिया में आया हूं तो नाम कर जाऊंगा, कुछ ना बना तो नेता ही बन जाऊंगा। नौकरी में है कई कई लफड़े, कौन कहाँ किस किस से झगड़े, झगड़ा ही करना तो पार्लियामेंट जाऊंगा, कुर्सी और मेज पे ताव दिखाऊंगा। दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा। पद और पैसा दोनों मिलते भाई,
ऊपर से होती बढ़िया कमाई, माल जनता का माला माल मैं हो जाऊंगा, सरकारी धन से तिजोरी को सजाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, नेतागिरी की कर ली पढ़ाई, रत्ती भर सेवा टन भर मिठाई, अच्छे नेता के सारे गुण अपनाऊंगा, काली करतूत सफेदी से छिपाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, राजनीति का बोले पपीहा, दीन दुखी का बनो मसीहा, बस्ती में घूम घूम भ्रम फैलाऊंगा, थाली गरीबों की चट कर जाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, रक्षक भेष में भक्षक की टोली, काली जुबान मीठी बोली, अभिनेता का गुण धर्म अपनाऊंगा, चेहरे पे एक नया चेहरा सजाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, चारा और कोयला सब है पचाया, 2G और 4G का चक्कर चलाया, इनकी ही राह पे कदम बढ़ाऊंगा, हॉल ऑफ फेम में नाम लिखवाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, जेल की हवा तो बड़े बड़ों ने खाई, हम खाए तो इसमें क्या बुराई, जल्दी जमानत पे बाहर आ जाऊंगा, चुनावी समर में योद्धा बन के आऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा, वोटर को काहे अकल नाई, 5 साल जो करे उगाही, वोट मिले तो फिर मौका न गवाऊंगा, राजनीति में अपनी धूम मचाऊंगा, दुनिया में आया हूँ तो नाम कर जाऊंगा, कुछ न बना तो नेता ही बन जाऊंगा। तो मुंगेरी लाल की तरह सत्ता सुख को भोगने का हसीन स्वप्न देखने वाले ऐसे छद्म नेताओं से सावधान रहिए और सोच समझकर अपने मत का प्रयोग कीजिए कि राज्ञा धर्मणि धर्मिष्ठः पापे पापः समे समाः राजा नमनु वर्तन्ते यथा राजा तथा प्रजा, जैसा राजा वैसी प्रजा कहकर आप अपने कर्तव्य से मुंह नहीं मोड़ सकते। सजग और सत्यनिष्ठ प्रजा अपने राजा को भी कर्तव्यों के प्रति सचेत करती है। जनता के द्वारा जनता के लिए संचालित होने वाले इस लोकतांत्रिक व्यवस्था के सुचारू रूप से कार्य करने के लिए सही प्रतिनिधित्व का चयन आवश्यक है, और इतनी आवश्यकता है ऐसे जागरूक मतदाताओं की जो पूरी जिम्मेदारी से अपने मत का प्रयोग करें। और ऐसी ही अपेक्षा लोकतंत्र के चौथे स्तंभ के रूप में प्रतिष्ठित समाचार तंत्र और उसे अपने विविध यंत्रों पर सुनने वाले दर्शकों की भी है। तो टीआरपी की जो माया है, उससे ग्रसित टेलीविजन पत्रकारिता की जो वर्तमान विसंगतियां हैं, उसे कोसने वाले दर्शकों की भी उतनी ही जिम्मेदारी बनती है जितनी इन पत्रकारिता के संस्थानों की। तो मेरी अगली कविता ज्ञान मत बांटो एक ऐसे समाचार चैनल के संपादक और एक नवनियुक्त पत्रकार के आपसी संवाद पर आधारित है, जिसमें सरोकार की पत्रकारिता का ख्वाब पाल रहे एक नव पत्रकार को बाजारवाद के कठोर यथार्थ से परिचित कराया जा रहा है। ज्ञान मत बांटो, ज्ञान मत बांटो, क्योंकि ज्ञान बिकाऊ नहीं है और हमने भी ज्ञान की कोई धर्मशाला नहीं खोली है। हम यहाँ बैठकर अपनी दुकान चलाते हैं और तुम हो कि धंधे को मंदा करने चले हो। इतना ही शौक है ज्ञान बांटने का तो मोमबत्ती की रोशनी में कागजों के बंडलों में उकेरते रहो अपना ज्ञान। यहाँ क्यों चले आए, यहाँ क्यों चले आए, हमने तो नहीं बुलाया था तुम्हें। खुद की गरज थी तुम्हारी, खुद की गरज थी तुम्हारी कि भौतिक
ताप की आंच से पिघलने लगा था तुम्हारे उसूलों का फौलाद, तो अब हमारी नींव क्यों हिलाने आए हो? देखते नहीं ये बाजार है बाजार, पल भर भी हमसे जो रूठ गया हमारा खरीदार, तो सरेआम हमारा दिवाला निकल जाएगा और तुम्हारा सारा ज्ञान स्क्रिप्ट के पन्ने तक सिमट कर रह जाएगा। कोई समझाओ इस मूर्ख को, कोई समझाओ इस मूर्ख को कि जमाना बदल रहा है, क्रांति और बदलाव की बात ना करें। ये पुरानी बीमारियां थी जिनसे बड़ी मुश्किल से निजात पाई है हमने। अब हम चमचमाती दुनिया के बाशिंदे हैं। उस बजबजाती बदबूदार दुनिया की याद मत दिलाओ हमें। वो सिर्फ एक कहानी है, एक रात के स्लॉट भर की, जिसे दिखाकर हम बेचते हैं कई सपने और संवेदनाएं। खादी को आत्मसम्मान से जोड़ने वालों, खादी को आत्मसम्मान से जोड़ने वालों, अब ये फैशन की चीज बन चुकी है और किसी के गम में शरीक होना इंसानियत का तकाजा नहीं, हमारी रोज की आदत बन चुकी है। रो लो, रो लो तुम भी आज जी भर के कि आज के बाद तुम्हारा ये ज्ञान स्क्रिप्ट टीआरपी के अंधेरों में खोने वाला है। रो लो तुम भी जी भर के कि आज के बाद तुम्हारा ये ज्ञान भी टीआरपी के अंधेरों में खोने वाला है। चाय की गर्म चुस्कियों में ठंडी आह भर लेना, चाय की गर्म चुस्कियों में ठंडी आह भर लेना। बहुत जल्द स्क्रीन पर ब्रेकिंग न्यूज आने वाला है, बहुत जल्द स्क्रीन पर ब्रेकिंग न्यूज आने वाला है। तो अक्सर मैं देखती हूँ कि जब कभी हम प्रवासी भारतीय स्वदेश के प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हैं और वहाँ की किसी भी अव्यवस्था के प्रति अपने विचार को व्यक्त करते हैं या कोई टिप्पणी करते हैं, तो हमें कटु आलोचना का शिकार बनना पड़ता है। तो अपनी अगली कविता इसी भाव पर है, मुझे अपने देश से शिकायत है। हाँ, मुझे अपने देश से शिकायत है, क्योंकि शिकायत अपनों से ही हुआ करती है, अधूरी अपेक्षाओं से उपजा करती है, परायों से न अपेक्षा न शिकायत। मेरी शिकायत में छिपा है मेरा प्रेम, प्रेम अपने देश से, अपनी मातृभूमि से। ये प्रेम गर्भनाल सदृश मुझे जोड़ता है अपनी जननी से और जन्मभूमि से। इस गर्भनाल की सीमा विस्तृत है, इससे बंधी हुई मैं विचर सकती हूँ वैश्विक वृत्त की परिधि के भीतर और क्षितिज के पार अंतरिक्ष में भी। मैं इसके संग धरती की गोद से छिटक चांद की धरती पर रख सकती हूँ कदम, वहां से देख सकती हूँ अपनी नीली धरती और गर्व से कह सकती हूँ कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। और कर सकती हूँ शिकायत भी, और कर सकती हूँ शिकायत भी जैसे बच्चा करता है अपनी माँ से। मेरी शिकायत सुनकर भर आएगा मेरी माँ का ममता से भरा दिल। छम छम कर बरस पड़ेंगे उमड़ते भाव, सिक्त कर देंगे हिमालय के भाल को, थपथपा देंगे सतपुड़ा के ऊंघते वन को, अशांत कर देंगे प्रशांत के गहरे मन को, जिसके तल में शिकायत की सीप में कैद है प्रेम के कई नायाब मोती। जहां प्रेम हो शिकायत भी वही होती है। मुझे शिकायत है अपने देश से, क्योंकि वह मेरा अपना देश है, जहां निर्भय होकर मैं कह सकती हूं अपनी दो टूक बात। मैं जानती हूं मेरी साफ गोई से नहीं छिनेगी मेरी नौकरी, नागरिकता या कोई सुविधा। मेरे शिकायती स्वभाव को समझती है माँ, उसे पता है मैं सारे जहां से लौटकर बस उसकी ही गोद में पाती हूँ प्रेम। वहीं जाकर गर्भनाल का कसाव शिथिल और शांत हो जाता है, जब एक बच्चे को अपनी माँ के गोद में सुकून से सोता हुआ पाता है, जब एक बच्चे को अपनी माँ की गोद में सुकून से सोता हुआ पाता है। तो इस संपूर्ण वसुधा को
अपने कुटुंब की तरह स्नेह भाव से देखने की प्रेरणा देने वाली अपनी जन्मभूमि देवभूमि भारतवर्ष पर हमें गर्व है। इस गौरव बोध को और इस स्नेह को न तो सीमाएं बांध सकती हैं और ना ही दूरियां कम कर सकती है। इस वर्ष भारतवर्ष ने अपनी स्वतंत्रता की हीरक जयंती मनाई है। आजादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में देश विदेश में आयोजित विविध सांस्कृतिक और साहित्यिक कार्यक्रमों के द्वारा हमने स्वाधीनता संग्राम के उन अनगिनत नायकों के प्रति अपनी कृतज्ञता प्रकट की, जिनके बलिदान के फलस्वरूप हमें आजादी के इस अमृत को चखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। तो अपनी अगली कविता मां भारती के उन्हीं वीर सपूतों को समर्पित। तिरंगा रंग है आला कि जिसमें खुद को रंग डाला। तिरंगा रंग है आला कि जिसमें खुद को रंग डाला। कलश अमृत का सौंपा है घटक कर विष भरा प्याला। कलश अमृत का सौंपा है घटक कर विष भरा प्याला। सताती कल की क्यों चिंता रखी जब जां हथेली पे। सताती कल की क्यों चिंता रखी जब जां हथेली पे। बसी थी माँ की ही मूरत के दिल मंदिर बना डाला। बसी थी माँ की ही मूरत के दिल मंदिर बना डाला। मिली दो माँओं की ममता उनकी आँखों का तारा। मिली दो माँओं की ममता उनकी आँखों का तारा। जो छूटा एक का आंचल तो दूजी गोद ने पाला। जो छूटा एक का आंचल तो दूजी गोद ने पाला। तिरंगा रंग है आला के जिसमें खुद को रंग डाला। कलश अमृत का सौंपा है घटक कर विष भरा प्याला। लहू की लाली लालों की मिली थी माँ की माटी में। लहू की लाली लालों की मिली थी माँ की माटी में। जो सोए माँ की गोदी में वो योद्धा किस्मतों वाला। जो सोए माँ की गोदी में वो योद्धा किस्मतों वाला। तिरंगा रंग है आला के जिसमें खुद को रंग डाला। कलश अमृत का सौंपा है घटक
कर विष भरा प्याला, धरोहर सौंप दी हमको लुटा कर, माँ पे जा अपनी। धरोहर सौंप दी हमको लुटा कर, माँ पे जा अपनी। नमन उनकी शहादत को, वतन को जिसने संभाला। नमन उनकी शहादत को, वतन को जिसने संभाला। तिरंगा रंग है आला के जिसमें खुद को रंग डाला। कलश अमृत का सौंपा है गटक कर, विष भरा प्याला। ऐसे वीर सपूतों को हमारा नमन, जिनकी वजह से हम आज अपने घर में बैठे दिवाली मना रहे हैं, होली मना रहे हैं। और ऐसे ही जो हमारे वीर सिपाही हैं, उनके लिए जो प्रसिद्ध गीतकार प्रदीप जी ने अपनी कालजयी गीत में लिखा था कि जब देश में थी दिवाली वो खेल रहे थे होली, जब हम बैठे थे घरों में वो झेल रहे थे गोली। और जैसे कि शुरुआत की थी अपने काव्य पाठ की मैंने ईश्वर की आराधना से, तो इसका अंत भी मैं उस खुदा का शुक्रिया अदा करते हुए करना चाहूँगी जिन्होंने हम सभी को अपनी नेमतों से नवाजा है। तो पेश है गजल। न शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। न शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। हमको आवाज़ दो हम चले आएंगे, हमको आवाज़ दो हम चले आएंगे। मंजिलों से हमारा ये वादा रहा, मंजिलों से हमारा ये वादा रहा। ना शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। मेरी वजह से आँखें कभी नम न हो, मेरी वजह से आँखें कभी नम न हो। ज़िस्त का फलसफा इतना सादा रहा, ज़िस्त का फलसफा इतना सादा रहा। न शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। मौसमों का असर कुछ भी होता नहीं, मौसमों का असर कुछ भी होता नहीं। दिल पे यादों का ऐसा लिबादा रहा, दिल पे यादों का ऐसा लिबादा रहा। ना शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। दरमियाँ तेरे मेरे वफा तो रही, दरमियाँ तेरे मेरे वफा तो रही।
कुछ अधूरा सा था, इश्क आधा रहा। कुछ अधूरा सा था, इश्क आधा रहा। हमने सोचा था आसान होगा सफर, हमने सोचा था आसान होगा सफर। मुश्किलों से भरा ये भी ज्यादा रहा। ज्यादा मतलब रास्ता, मुश्किलों से भरा ये भी ज्यादा रहा। भीड़ में भी गजल सिर्फ तन्हा रही, भीड़ में भी गजल सिर्फ तन्हा रही। मेरे हक में यही इस्तिफादा रहा, मेरे हक में यही इस्तिफादा रहा। ना शिकायत का अपना इरादा रहा, जो खुदा ने दिया वो तो ज़्यादा रहा। तो आपके बहुमूल्य समय के लिए आप सभी का हार्दिक आभार। आपका दिन और आपकी संध्या जैसे अलग अलग दुनिया के भाग में आप निवास कर रहे हैं, उसके अनुसार आपका दिन हो या आपकी संध्या हो वो शुभ हो। आप सभी स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, सकारात्मक ऊर्जा से युक्त होकर सार्थक कार्य में अपना योगदान देते रहें। आप सभी का हार्दिक आभार और बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।